देखिए चेन का, सेक्शन का लिंक कैसे काटा जाता है गैस से, वो आप लोग को हम दिखा रहे हैं। देखिए गैस को चालू कर चुका है। तो घर में भेना लगाता था मेरे को पूरा क्लियर। अभी सब जुगाड़ लगा लिए। माचिस की तिल्ली जलाएंगे और गैस का ये तो गाड़ फटे वाला काम है, बाकी कनेक्शन चालू है। इसका नाम क्या है भैया जो कट रहा है? लिंक चेन गैस कटर। गैस कटर चालू हो गया। तो आपको धूप की वजह से दिखाई नहीं दे रहा लैम्प का। देखने में चलो चैन के साथ कट रहा है लोहा का पिलर था। ऊपरी भाग गर्म कर रहा है, बहुत कुछ कट रहा है।
और ये दूसरी साइड, एक साइड हो गई है। अब ये दूसरी साइड करने वाले हैं कट, जिससे आप लोग को दिखा रहे हैं। काफ़ी धूप है, देखिए तो थोड़ा जो आग है वो दिखाएंगे। और वो दूसरे वाली है। चलो हाथ से जल रहा है। ये पूरी भाग अभी काट के करने जा रहे हैं। गैस पे कटिंग कर रहे हैं बराबर। दोनों साइड से काटने के बाद निकलेगा। साइड जो पहले गरम किए थे उसका पिन निकल गया। पिन को निकल गया इस साइड से निकलता है। जोर से और ये पिन
अटक गया है। क्या पकड़ ला ये जाके पिन निकला। इतनी मशक्कत के बाद ये पिन निकला। ये रहा चैन पिन और ये रहा कटा हुआ लिंक जो टूट चुका है। ऐसे निकालते हैं लिंक गैस से। गैस के काटने के बाद इतनी मेहनत लगती है।